हेलो गाइस, मैं हूं सूबिक और आप देख रहे हैं टेक्नोपी मेरा यूट्यूब चैनल। और आज की इस वीडियो में हम करेंगे 40,000 के अंदर एक गेमिंग पीसी बिल्ड। और ये जो हमारा गेमिंग पीसी होगा वो यार एकदम फुल्ली फ्यूचर प्रूफ गेमिंग पीसी होगा। यानी कि इन फ्यूचर इस पीसी के अंदर आप किसी भी तरीके का अपग्रेड आराम से कर सकते हैं। और इस पीसी के अंदर आप अपना पसंदीदा गेम को आराम से 1080p मीडियम टू हाई सेटिंग्स के अंदर आराम से खेल सकते हैं। और उसी के साथ ही ये पीसी आपको आपका एडिटिंग, स्ट्रीमिंग या फिर आप किसी स्टॉक मार्केट का काम करना चाहते हैं तो वो काम भी आपको ये पीसी आराम से करवा के देगा। मतलब यार आपको अगर मैं बताऊं तो 40,000 के अंदर इससे अच्छा गेमिंग पीसी मिलना तो यार एकदम नामुमकिन ही है। मतलब अभी के टाइम पे इससे अच्छा गेमिंग पीसी आपको 40,000 के अंदर यार मिल ही नहीं सकता है। और इन शॉर्ट में अगर आपको बताऊं तो यार ये पीसी एकदम लाजवाब होगा। और वीडियो के आखिर में मैं आपको इस पीसी का गेमिंग बेंचमार्क भी दिखाऊंगा, जिससे यार आप खुद ही समझ जाओगे कि ये पीसी किस गेम के अंदर कैसा परफॉर्मेंस आपको दिला के दे सकता है। तो यार चलो समय न गवा के जल्दी से हम इस पीसी बिल्ड को शुरू करते हैं। तो यार सबसे पहले हम इस पीसी के मेन जान के बारे में बात कर लेते हैं, यानी कि हम बात कर लेते हैं हमारे प्रोसेसर के बारे में। तो प्रोसेसर के लिए इस पीसी बिल्ड में हम लोगों ने यूज किया है इंटेल का i3-1010-5F। यार ये हमारा जो i3-1010-5F है वो यार एकदम लाजवाब प्रोसेसर है। मतलब यार ये 8,000 रुपए के बजट के अराउंड आता है, लेकिन यार ये जो आपको परफॉर्मेंस दिला के देता है ना वो यार एकदम चुम्मा है। मतलब इससे अच्छा परफॉर्मेंस आपको 8,000 रुपए के अंदर कोई भी प्रोसेसर आपको दिला के नहीं दे सकता है। अब आप में से कोई कोई लोग यार मुझसे कहेंगे कि यार भाई तूने 15 से 18,000 के बीच में कोई प्रोसेसर क्यों नहीं चूज किया। तो मैं एक ही बात कहूंगा कि भाई देखो हमारा बजट ही 40,000 है। अगर हम 15 से 20,000 रुपए एक प्रोसेसर के अंदर ही स्पेंड कर देते हैं तो यार हमारा बजट ही नहीं रहेगा कि हम पीसी बिल्ड को कंप्लीट कर सके। इस वजह से ही हम लोगों ने 8,000 रुपए के अराउंड इस प्रोसेसर को चूज किया है। 8,000 रुपए के अराउंड इस प्रोसेसर में आपको जो जो फीचर मिलेगा और किसी भी प्रोसेसर में आपको ये फीचर देखने को नहीं मिलेगा। तो बात करें इस प्रोसेसर के स्पेसिफिकेशन के बारे में तो इसके अंदर आपको 4 कोर 8 थ्रेड देखने को मिलेगा। इसका 4 कोर 8 थ्रेड आपको गेमिंग में बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। आपको गेमिंग में किसी भी तरीके का प्रॉब्लम इस प्रोसेसर के साथ आपको देखने को नहीं मिलेगा। इसके अंदर आपको 3.7 गीगाहर्ट्ज का बेस क्लॉक देखने को मिलता है और इसे आप बूस्ट कर सकते हैं अप टू 4.4 गीगाहर्ट्ज तक। और मैं आपको एक बात बता दूं कि ये हमारा i3-1010-5F हमारे i3-10100 का ही एक अपग्रेडेड वर्जन है। तो बात करें इस प्रोसेसर के प्राइसिंग के बारे में तो ये प्रोसेसर अभी के टाइम पे आपको क्लैरियन कंप्यूटर के ऊपर देखने को मिल जाएगा 7,949 रुपए का। उसके बाद हम बात करते हैं हमारे मदरबोर्ड के बारे में। तो इस प्रोसेसर के लिए हम लोगों ने जो मदरबोर्ड चूज किया है वो आता है MSI की तरफ से, MSI का H410M Pro VH मदरबोर्ड। यार ये मदरबोर्ड जिस प्राइस रेंज के ऊपर आता है उस प्राइस रेंज के ऊपर ये आपको जो जो स्पेसिफिकेशन फीचर करता है वो यार और कोई भी मदरबोर्ड फीचर नहीं करता है। मतलब यार इसके अंदर आपको VGA पोर्ट देखने को मिलेगा, USB 3.0 का पोर्ट देखने को मिलेगा, आपको HDMI का पोर्ट देखने को मिलेगा। और उसी के साथ मुझे यार सबसे बढ़िया लगा कि इसके अंदर आपको एक डेडिकेटेड M.2 का स्लॉट भी देखने को मिलेगा। तो यार ओवरऑल ये मदरबोर्ड एकदम अच्छा खासा मदरबोर्ड है हमारे इस पीसी के लिए। तो बात करें इस मदरबोर्ड की प्राइसिंग के बारे में तो ये मदरबोर्ड आपको Amazon के ऊपर ही मिल जाएगा 5,545 रुपए का। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं हमारे रैम के बारे में। तो इस बिल्ड के लिए हम लोगों ने जो रैम चूज किया है वो आता है क्रूसियल की तरफ से। क्रूसियल का 8GB का एक सिंगल स्टिक जो आपको क्लॉक मिलेगा 2666 मेगाहर्ट्ज के ऊपर। यार हम लोगों ने 2666 मेगाहर्ट्ज के रैम इसलिए चूज किया है क्योंकि हमारा जो i3-10100 है वो सिर्फ 2666 मेगाहर्ट्ज तक की ही रैम को सपोर्ट करता है। इस वजह से हम लोगों ने ज्यादा पैसा बर्बाद नहीं किया है, क्योंकि यार देखो अगर हम 3000 मेगाहर्ट्ज का रैम लेते थे तो यार वो थोड़ा महंगा मिलता और उसके अलावा भी
अगर जब हम उसे हमारे पीसी में लगाते तो वो ऑटोमेटिकली डाउन क्लॉक होके 2666 मेगाहर्ट्ज के ऊपर ही रन होता। इस वजह से ही हम लोगों ने पैसा बर्बाद ना करके 2666 मेगाहर्ट्ज का ही रैम चूज किया है। तो बात करें इस रैम के प्राइसिंग के बारे में, तो ये रैम आपको प्लेटिनम कंप्यूटर के ऊपर मिल जाएगा 2349 रुपए का। उसके बाद यार हम बात करते हैं हमारे इस बिल्ड के आन बान और शान के बारे में, यानी कि हमारे ग्राफिक्स कार्ड के बारे में। तो यार ग्राफिक्स कार्ड में हम लोगों ने चूज किया है हमारा, आपका, मेरा, सभी का फेवरेट 1050 Ti। यार ये 1050 Ti एक बेहतरीन ग्राफिक्स कार्ड है। जब यार ये ग्राफिक कार्ड 10,000 रुपए का मिलता था, तो यार तब के टाइम पे इससे अच्छा परफॉर्मेंस 10,000 रुपए के अंदर कोई भी ग्राफिक्स कार्ड आपको दिला नहीं सकता है। ये सभी गेम्स को आपको आराम से खिलवाने के कैपेबल है ये ग्राफिक्स कार्ड। इसके अंदर आपको 4 GB का VRAM देखने को मिलता है। ये ग्राफिक्स कार्ड और ये प्रोसेसर का जो कॉम्बो है वो आपको आराम से सभी गेम्स को मीडियम टू हाई सेटिंग्स पे 1080p के ऊपर खिलवाने के कैपेबल है। तो यार मैं आपको प्रेफर करूंगा कि अभी के टाइम पे ये ग्राफिक्स कार्ड आप ऑनलाइन से मत बाई करो। अगर आप हो सके तो ऑफलाइन से ही ये ग्राफिक्स कार्ड बाई करो, तभी आप 40,000 के बजट के अंदर अपना पीसी कंप्लीट कर पाओगे। अगर आप ऑफलाइन से ये ग्राफिक्स कार्ड अभी के टाइम पे खरीदते हो तो आपको करीब 17,000 रुपये इस ग्राफिक्स कार्ड में पे करना पड़ेगा। तो नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं हमारे स्टोरेज के बारे में। तो स्टोरेज में यार हम लोगों ने यूज किया है हमारे WD का M.2 240 GB का एक SSD हम लोगों ने इस बिल्ड में इसलिए यूज किया है क्योंकि यार हम लोग चाहते हैं कि हमारा पीसी थोड़ा बहुत फास्टर हो। इस वजह से ही हम लोगों ने इस बिल्ड में SSD यूज किया है। अगर आप SSD नहीं लेना चाहते हैं तो आप एक 500 GB का हार्ड ड्राइव भी यूज कर सकते हैं, उसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं दिखेगा। क्योंकि यार हम लोग फास्टर पीसी बनाना चाहते हैं, तो इस वजह से ही हम लोगों ने इस बिल्ड में एक 240 GB का M.2 SSD यूज किया है। तो बात करें इस SSD के प्राइस के बारे में, तो ये SSD आपको अभी के टाइम पे Amazon पे देखने को मिल जाएगा 2,426 रुपए का। उसके बाद हम बात कर लेते हैं हमारे पावर सप्लाई के बारे में, जो हमारे सभी कंपोनेंट्स को पावर देगा। तो पावर सप्लाई में हम लोगों ने चूज किया है Entek का B550 80+ ब्रोंज सर्टिफाइड पावर सप्लाई। ये यार एकदम अच्छा खासा पावर सप्लाई है और ये 550 वाट का पावर सप्लाई है। 550 वाट हमारे पीसी के लिए यार मोर देन इनफ होने वाला है और ये थोड़ा बहुत फ्यूचर प्रूफ भी होगा। अगर आप फ्यूचर में ग्राफिक्स कार्ड चेंज करते हैं तब भी आपको ये पावर सप्लाई चेंज करने की कोई भी जरूरत नहीं होगा। तो बात करें इस पावर सप्लाई के प्राइस के बारे में, तो ये पावर सप्लाई आपको अभी के टाइम पे Amazon पे देखने को मिल जाएगा 3,200 रुपए का। तो अब हम बात कर लेते हैं हमारे कैबिनेट के बारे में, जिसके अंदर हम हमारे सभी कंपोनेंट को फिट करेंगे। तो कैबिनेट में हम लोगों ने चूज किया है एंटी स्पोर्ट्स का ICE 200TG। यार ये एक बेहतरीन कैबिनेट है 3,000 रुपए के अंदर। 3,000 रुपए के अंदर इससे अच्छा कैबिनेट तो यार मुझे तो नहीं मिला है। इसके अंदर आपको एक RGB फैन देखने को मिलेगा, बाहर की साइड आपको टेम्पर्ड ग्लास देखने को मिलेगा और सामने की तरफ आपको एक RGB स्ट्राइप भी देखने को मिलेगा। तो यार 3,000 रुपए के अंदर आप बच्चे का जान लोगे क्या? 3,000 रुपए के अंदर इससे अच्छा कैबिनेट तो यार मिलना नामुमकिन ही है। इस वजह से ही हम लोगों ने इस बिल्ड में एंटी स्पोर्ट्स का ICE 200TG कैबिनेट को यूज किया है। तो यार इसी के साथ ही जो हमारा पीसी बिल्ड है वो यार खत्म होता है। तो अब हम बात कर लेते हैं हमारे इस गेमिंग पीसी के गेमिंग बेंचमार्क के बारे में। तो यार बेंचमार्क आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
इसी के साथ ही हमारा धमाकेदार गेमिंग पीसी बिल्ड वीडियो यार खत्म होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और आपको हमारा चैनल का कंटेंट पसंद आ रहा है तो यार हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो और साथ ही में उस बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करो। तो यार मैं मिलूंगा आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home on my own in this